नमस्कार साथियों। तो आ चुके हैं हम अपने अगले वीडियो पे जो 25 जून को लोग टाइपिंग दे रहे हैं उनके लिए ये इम्पोर्टेंट वीडियो है और ये बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। इसमें हम सभी वो टॉपिक्स सम्मिलित करने वाले हैं जिससे आपको परीक्षा में टाइपिंग पास करने में मदद मिलेगी। तो 25 जून की टाइपिंग है, इसमें क्या करें और क्या ना करें इसके बारे में मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। जैसा कि मैंने बता दिया था पहले ही कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट रखें, जैसे कि आईडी प्रूफ और आपका एडमिट कार्ड और फ़ोटो। ये तीनों चीज़ें आपको कंप्लीट करके रख लेनी थी। अगर नहीं रखें तो अभी कोई देर नहीं हुई, तुरंत रख लीजिए और अब ज़्यादा लेट मत कीजिए अगर लास्ट टाइम है। और क्योंकि सुबह कुछ नहीं होगा, सुबह जब आप जल्दी में होते हैं तो ज़रूर कोई ना कोई ऐसी चीज़ आ जाती है कि आपका काम में बाधा पड़ेगी। तो आप अर्जेंट वाला काम ना रखें, तुरंत आपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करके एग्ज़ाम के लिए तैयार हो जाइए। और एक मैं आपको कमेंट दिखा देता हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल पे आया है कमेंट, उसको देख के मुझे थोड़ी हंसी भी आई और अच्छा भी लगा। आइए दिखाते हैं कमेंट को। ये आप कमेंट देख पा रहे होंगे, ये आशुतोष शर्मा जी ने किया था कि सर टाइपिंग के बाद जो कंप्यूटर पर स्पीड दिखती है होती है वही मेन स्पीड होगी, ऐसा इन्होंने कमेंट पूछा। इनका क्वेश्चन कोई गलत नहीं था, मगर अभी हम आपको दिखाते हैं। तेजू यादव जी ने क्या कमेंट किया है, नहीं भाई, मेन जो होगी स्पीड आपके घर स्पीड पोस्ट से आएगी। तो स्पीड जो आपकी मेन है वो स्पीड पोस्ट से घर को आएगी, ऐसा उन्होंने मजाक किया है। और साथ में गोपाल गुप्ता ने भी एक फनी कमेंट कर दिया है। अच्छा, तो ऐसा यूट्यूब पे चलता रहता है, मैंने सोचा क्यों ना, मुझे अच्छा लगा कि दिखा दें। हालांकि इनकी भी बात सत्य है, तो इसलिए मैंने सोचा बता भी दें। और टाइपिंग स्पीड आपकी जो उस पर दिखती रहती है, एवरेज दिखती है। और जैसे आप फाइनल 5 मिनट पूरे हो जाते हैं उतनी जितनी लास्ट में दिखती होती है उतनी लगभग आती है। तो ये आप डाउट हटा दीजिए कि स्पीड कैसी दिखेगी। तो स्पीड ऐसे ही दिखती है, जो दिखती रहेगी फाइनल लास्ट में जब 1-2 सेकंड बचते हैं उस समय जो स्पीड होती वही आपकी एवरेज स्पीड निकल के आती है और वही आपकी फाइनल स्पीड होती है, वही रिजल्ट में आपको दिखाई देती है। और एक्यूरेसी का कोई मैटर नहीं, एक्यूरेसी दिखाई नहीं देती, एक्यूरेसी के बारे में आप भूल जाइए, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं जो 25 जून को टाइपिंग दे रहे हैं उनके बारे में। 25 जून को टाइपिंग देने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपका फर्स्ट शिफ्ट में है तो आधा घंटा पहले जाएं, और मतलब 7:30 बजे। और सेकेंड शिफ्ट में तो भी 11:30 बजे आपको वहाँ पहुँच जाना है, क्योंकि 12 बजे से एंट्री शुरू हो जाती है और अगर आप थोड़ा लेट हो जाएंगे तो दिक्कत हो सकती है। और मैं आपको बता दूं कि टाइपिंग कीबोर्ड के बारे में बहुत से क्वेश्चन आप लोगों के हैं। तो कीबोर्ड एक अच्छी क्वालिटी का ओरिजिनल कंपनी का कीबोर्ड मिलेगा, तो कीबोर्ड में कोई आपको परेशानी नहीं होने वाली है। और आपको कीबोर्ड चॉइस करने का भी मौका मिल रहा है। आप जल्दी जाएंगे तो आपको कीबोर्ड अपनी मनपसंद का चॉइस कर पाएंगे। ऐसी वहाँ पे फैसिलिटी है, कोई ऐसा नहीं कि आपके लिए सीट बुक है आप वहीं पे बैठ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और आराम से टाइप कर सकते हैं। और टाइपिंग करते टाइम एक बात ध्यान रखिए कि आप टाइपिंग करते समय ज़्यादा स्पीड में टाइप करने की कोशिश ना करें। बड़े वर्ड तो कतई स्पीड में ना लिखें, छोटे वर्ड हालांकि लिख सकते हैं, मगर मेरा सुझाव यही है कि एवरेज स्पीड बना के चलें। ज़्यादा हाई स्पीड लिखने के चक्कर में आराम से टाइपिंग करेंगे तो आपकी, अगर आपकी 40-45 आती है तो आपकी आराम से 40-45 वहाँ स्पीड आ जाएगी, तो कोई घबराने की बात नहीं है। अगर जो लोग स्पीड में टाइपिंग करते हैं तो गलतियाँ होती हैं, तो उनको दिक्कत होती है। और मैं आपको बता दूं कि आप जाएंगे अंदर तो पानी या कुछ फ्रेशनर वाली व्यवस्था लेकर जाएं, जिससे आपको कोई जो है बोरियत फील ना हो। टॉफ़ी वगैरह, एक दोस्त ने हमारे कमेंट भी किया था कि उन्होंने टॉफ़ी यूज़ की थी वहाँ पहुँच के, क्योंकि लेट हो रहा था। इसलिए मैं फ्रेशनर वाली कोई भी चीज़ आप ले जा सकते हैं, ज़रूर नहीं कि टॉफ़ी या चिंगम, कुछ भी ले जा सकते हैं। और बता दें, जैसे आपकी टाइपिंग अंदर आप जाएंगे तुरंत आपके दिल की धड़कन तेज़ हो जाएगी, क्योंकि वहाँ आपको थोड़ा हंसी मजाक दोस्तों से कर लेना है।
हालांकि दोस्त हो सकता ना हो, मगर वहाँ के जो कैंडिडेट होंगे वो आपके दोस्त ही हैं, उनसे आप संपर्क कर सकते हैं। और इसमें कमेंट कर लीजिए, आप अपना संपर्क कर लीजिए। इसीलिए मैं वीडियो बना देता हूँ कि आप यहीं से संपर्क हो जाए आपका, जिससे आप वहाँ पे पहुँचें तो आपको कोई परेशानी ना हो, आराम से आप दोस्तों से मिलजुल के आराम से टाइपिंग दें। जब नया नया लगता है तो आपको थोड़ा डर लगता है, जब पता होता कि अपने यार दोस्त हैं तो उसमें डर नहीं लगता, ये ध्यान रखिएगा। और रात को अच्छी नींद लेनी है, नींद में कोई फेरबदल नहीं करना है। और अगर 8 बजे बुलाया गया सुबह के मानते हैं तो आपको 6 बजे उठ जाना है, ठीक है। और शाम को जल्दी सोना है, जिससे कि आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी आएगी। 6 बजे उठेंगे तो आप 7 साढ़े 7 बजे तक वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो यही जानकारी आपको देनी थी। और मैं बता दूं, यहाँ पे जो एक्यूरेसी का मैटर है कुछ नहीं मायने रखता है। और जो लोग अभी टाइपिंग टेस्ट दिए हैं उनके रिव्यू के आधार पर अगर बताएं तो टाइपिंग आराम से निकल जाएगी, कोई घबराने की बात नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे मैटर बहुत आसान आ रहा है, बहुत ईजी। कुछ वर्ड को छोड़ दें, अगर 3-4 वर्ड इंग्लिश के छोड़ दें तो बाकी सब ईजी आ रहा है। और हमारे वीडियो देखते रहें, हम आपके लिए सभी महत्वपूर्ण वीडियो के टेस्ट के वीडियो लाता रहता हूँ। तो जुड़े रहें हमारे चैनल से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।